कई सारे लोगों ने कमेंट्स करके पूछा था कि सर जो पहले प्रेडिक्शन थी हमारी फाइनल कट ऑफ की, अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो कैंडिडेट सिलेक्टेड हुए हैं, ठीक है, अब क्या प्रोबेबिलिटी है और फाइनल वैकेंसी अभी आ चुकी हैं, तो उसकी भी डिटेल मैं आपको बता देता हूं। ठीक है, ओवरऑल सारा डेटा हमारे पास अभी है एक सेफ प्रेडिक्शन के लिए, तो वही चीज मैं आप सभी लोगों के साथ शेयर करने वाला था। गाइज कई सारी चीजें हैं कि अवेलेबल कैंडिडेट कितने हैं, वैकेंसी कितनी है और किस रेशियो में कैंडिडेट इनको अभी सिलेक्ट किए हुए हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में लगभग कितने कैंडिडेट्स आउट हो सकते हैं। ठीक है, सो ये सब चीजें हैं। अब देखो जरा, सबसे पहले तो मैं बात कर रहा हूं 2018 का, जब मैंने प्रेडिक्शन किया था कट ऑफ का, मेरा प्रेडिक्शन ये था जिसका वीडियो भी चैनल पर अवेलेबल है, और फाइनल जो कट ऑफ था वो इतना गया था और ये रहा था हमारा प्रेडिक्शन। ठीक है, अब ऐसे ही हम 2019 की बात कर रहे हैं, थोड़ा सा मेरे पास डेटा कम मिला है तो उस बेसिस पर हो सकता है, लेकिन फिर भी कोशिश की है कि एक आपको सटीक एनालिसिस दे पाऊं जो भी हमारे पास अवेलेबिलिटी है डेटा की उसके बेसिस पर। सो गाइज सबसे पहले तो हम देखो बात कर लेते हैं, सब कुछ ये दिया हुआ है, थोड़ा समझने वाली बात है। स्किल टेस्ट के बाद आप सभी लोगों का प्रेडिक्शन हो रहा है। ये टायर 2 का कट ऑफ है कि कितना गया था, और ये फाइनल वैकेंसी है। फाइनल वैकेंसी एसएससी ने रिलीज कर दी है उसकी वेबसाइट पर, तो वो सब यहाँ पर मैंने कैटेगरी वाइज ये दिया हुआ है। लगभग 5057 वैकेंसी है। अगर आप यहाँ से ये इतना हटा दो, ठीक है, तो लगभग 4600 के आसपास कुछ वैकेंसी बचती है, क्योंकि मैंने ये टोटल लिया हुआ है। ठीक, अब इसके बाद मैं बात करूं आप लोगों से कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए लगभग कितने कैंडिडेट एलिजिबल हैं। तो इतनी वैकेंसी के लिए आपको लगभग 2.5 टाइम्स जो है कैंडिडेट सिलेक्ट किए हैं, 13,088। ठीक है, अब यहां पर आप देख सकते हैं कैटेगरी वाइज खेल चल रहा है। और दूसरा क्या है, ये भी बहुत मैटर करता है कि जब टायर 2 का कट ऑफ आया है तो कितने कैंडिडेट्स या सिलेक्ट हुए थे यूआर स्टैंडर्ड से। आप देख सकते हैं ये कैटेगरी वाइज यहाँ पे पूरा ब्रेकअप दिया हुआ है। ठीक है, 9291 कैंडिडेट ऐसे हैं जो यूआर स्टैंडर्ड को क्वालिफाई कर रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि यूआर का कट ऑफ गया था 220 पॉइंट, लगभग 223। तो इतने कैंडिडेट तो ऐसे हैं यूआर के अलावा कि जिनके मार्क्स जो थे लगभग 223 से ज्यादा ही थे। ये बहुत मैटर करने वाली चीज है, बहुत बड़ा फैक्टर होता है सिलेक्शन के लिए। अब यहाँ पे मैं बात करता हूं कि मान लीजिए जब हमारा ये स्किल टेस्ट हुआ तो मैं मान सकता हूं कि 50% कैंडिडेट आउट हो गए होंगे इसमें से। ठीक है, लेकिन फिर भी हमारे पास 4000 कैंडिडेट तो अवेलेबल हैं ही जिनके मार्क्स 223 से ऊपर जा रहे हैं। अब देखो यहाँ पे सबसे बड़ा ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए कट ऑफ प्रेडिक्शन यहाँ पे थोड़ा यहाँ पे देखने को मिलता है इसी डेटा से। देखो अवेलेबल कैंडिडेट इतने हैं यूआर कैटेगरी से और वैकेंसी आपके पास है 2296। अब यहाँ पे कैंडिडेट कम क्यों सिलेक्ट किए हैं, क्योंकि कई सारे ओबीसी ईडब्ल्यूएस, मैक्सिमम आपके ओबीसी और उसके बाद ईडब्ल्यूएस, फिर आपके एससी एसटी कैंडिडेट जो हैं यूआर स्टैंडर्ड में चले जाएंगे, जो यूआर का कट ऑफ क्वालिफाई करेंगे, तो वो वैकेंसी आपकी यूआर की जो है कुछ कैंडिडेट यहाँ पे भी लेके जाएंगे। पिछले अगर मैं 2-3 साल का रिकॉर्ड देखूं तो ऑन एंड एवरेज 1000 कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो अदर कैटेगरी से जो यूआर स्टैंडर्ड में क्वालिफाई कर जाते हैं। यही चीज अगर मैं यहाँ पे भी देखता हूं तो आप देख सकते हैं कि मान लीजिए 5688 और ये लगभग कितना हो रहा है 7-8 हजार के आसपास कुछ ये डेटा बन रहा है। ठीक है, 8000 में से मैं ये कह रहा हूं कि हमारे पास 10% भी हम ले तो 800 के आसपास 800-900 कैंडिडेट डेफिनेटली मिल जाएंगे इस सब में से जो यूआर स्टैंडर्ड को क्वालिफाई कर जाएंगे। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखो जरा, टोटल हमारे पास जो कैंडिडेट हैं वो लगभग 3000 के आसपास है। इनमें से हमें कट ऑफ निकालना है 2296 वैकेंसी पर। तो मुझे लगता है कि 222 यहाँ पे 223 कट ऑफ रहा है, तो कम से कम 10 से 15 नंबर एक एवरेज है जिसमें आपको इतने कैंडिडेट आउट हो जाएंगे, 700-800 कैंडिडेट इजीली आउट हो जाएंगे। और आपको जो प्रेडिक्शन है मेरी वो 238 की है। पहले मैंने 243 प्रेडिक्शन किया था क्योंकि उस टाइम सिर्फ टायर 2 के बेसिस पे वो चीजें थी और डेटा इतना ज्यादा नहीं था। अभी इमेज बहुत क्लियर हो गई है जब आपके पास डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए एलिजिबल कैंडिडेट इतने मिले हैं। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बहुत ज्यादा रेशियो नहीं होता कैंडिडेट को आउट होने का, क्योंकि जो यहां तक पहुंचता है डेफिनेटली उसके डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट ही होते हैं। और जो ये सिलेक्ट हो रहा है ना गाइज, मैं ये कह सकता हूं कि 50 से 60% वो स्टूडेंट्स होते हैं जो पिछली बार कट ऑफ में रह गए थे और इस बार वो बैठे हैं, या सिलेक्टर्स ही कह सकते हैं। उसके बाद
30 से 40% नए स्टूडेंट्स होते हैं, और वो होते हैं जिनको सारा कुछ नॉलेज होता है प्रॉपर, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आउट होने के चांसेस बहुत कम बनते हैं। अच्छा, ओबीसी कैटेगरी की अगर मैं बात करूं तो आप देख लो जरा, मैं मान रहा हूं यहाँ पे कि 3000 कैंडिडेट या करीब करीब मैं यहाँ पे 2800 50% आउट भी कर दे रहा हूं, उसके बाद यहाँ पर मैं 10% इधर भी ले ले रहा हूँ यूआर स्टैंडर्ड में, तब भी हमें 982 वैकेंसी फिल करनी है। 215 तो यहाँ पे हमारे पास है ही, तो मैं 15-20 नंबर तो ले ही सकता हूँ ऊपर के इतने कैंडिडेट्स आउट हो जाए। अब देखो यहाँ पे 4000 कैंडिडेट लगभग है, ठीक है, जिसमें से मान लो 300-400 कैंडिडेट इधर भी चलेगा, तब भी हमारे पास 3500 के आसपास कैंडिडेट बचते हैं, और हमें वैकेंसी फिल करनी है 982। तो 15-20 नंबर का डिफरेंस ऑब्वियसली बन जाएगा यहाँ पे। तो 234 मैं कहता हूं कि मुझे लगता है कि ये एक सेफ स्कोर होगा। अगर आपके पास इतना है तो आप एक सेफ जोन में हो, ठीक है। अच्छा, एससी कैटेगरी में 811 कैंडिडेट थे जिनके नंबर 222-223 से ऊपर ही थे, ठीक। 400 कैंडिडेट तो मान ही सकता हूं कि 631 वैकेंसी के लिए यहाँ पे, और भी कम होंगे तो 300 तो इजीली आपको मिलने ही वाले हैं। और उसके नीचे अगर हम और जाते हैं तो आप ये समझ लीजिए 5-6 नंबर 7-8 नंबर तक ये कट ऑफ वेरी कर सकता है एससी कैंडिडेट के सिलेक्शन के लिए। तो 216 मेरे ख्याल से सेफ स्कोर होगा, ठीक है। ऐसे में अगर एसटी कैटेगरी की बात करूं तो मैं 210 से प्रेडिक्शन रखता हूं। सेफ स्कोर यहाँ पे मुझे लगता है कि आपका फाइनल कट ऑफ के लिए, ये एक्स सर्विसमैन की बात कर रहा हूं मैं अभी, ठीक है। एक्स सर्विसमैन आप यहाँ पे देखो, पिछली बार भी शायद 130 के आसपास कुछ कट ऑफ रहा था, लेकिन इस बार क्या है, इस बार टायर 2 का कट ऑफ ही इतना है, तो 180 के आसपास मैं सेफ स्कोर समझता हूं कि ईएसएम वालों के लिए बनेगा, ठीक है। और अगर मैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करूं तो आप यहां पे देख लीजिए, लगभग आपके पास 2454 कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं, ठीक है। और मैं यहां पे ये कह रहा था 2486, तो अब 50% का रेशियो भी आप ले लो तो 1200 कैंडिडेट के आसपास तो आपके यही हुआ है जो 223 से अब मार्क्स रखते हैं, और वैकेंसी आपके पास है लगभग 500 के आसपास, ठीक है। और 5 टाइम्स कैंडिडेट तो लगभग ये दिख ही रहे, तो 232 के आसपास मुझे लगता है कि ये सेफ जोन रहेगा ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए। ऐसे ही मैं अगर ओएच कैटेगरी की बात करूं तो 212, वीएच के लिए 215, एचएच के लिए 170 और अदर पीडब्ल्यूडी के लिए 150 सेफ स्कोर है। तो ओवरऑल जो है ये स्टैंडर्ड मैंने पकड़ा हुआ है कि कितने कैंडिडेट्स ऐसे रहे थे जो यूआर स्टैंडर्ड में गए थे, ठीक है। एक एवरेज लिया है मैंने कि इतना प्रेडिक्शन हम रखते हैं, क्योंकि मैंने पिछले कट ऑफ भी देखे हैं, तो उसके बेसिस पर मैंने उतना ही एक एवरेज कैंडिडेट का सिलेक्शन पकड़ लिया है, और उससे ही मैं ये चीजें बता रहा हूं। लेकिन फिर भी 1-2 नंबर वेरी कर सकते हैं, ठीक है। ईएसएम के लिए, मुझे ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए मुझे लगता है कि ये कट ऑफ जो है प्लस में जा सकता है, क्योंकि कैंडिडेट्स काफी ज्यादा हुए हैं और वैकेंसी लगभग आपकी जो है वो सिर्फ 206 नंबर तो आपका पहले ही रहता 206 नंबर से, और उसके बाद आपके पास 1200 कैंडिडेट, तो यही बन रहा है कि लगभग इतना तो हम कंसीडर कर ही सकते हैं। तो ये एक प्रोबेबिलिटी है कि आपका ये प्लस में ही जा सकता है, माइनस के चांसेस थोड़े मुझे यहाँ पे कम लग रहे हैं, ठीक है। ओवरऑल ये सिनेरियो था आपका 2019 वाला एक्सपेक्टेड कट ऑफ, ये हो सकती है मेरे हिसाब से। बाकी आपको बहुत ज्यादा टेंस नहीं होना है, फाइनल कट ऑफ बहुत चीजों पर डिपेंड करती है, सो हो सकता है कि वो और कम चला जाए, ठीक है। आई होप कि जो लोग सेलेक्ट हुए हैं, यहां तक पहुंचे हैं गाइस, रियली आप बहुत पोटेंशियल रखते हैं दूसरे कैंडिडेट से, ठीक है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तक पहुंचना भी अपने आप में एक बड़ी बात होती है। अगले महीने आपका एग्जाम ही है 2020 वाला, ठीक है। सो जैसे ही कोई अपडेट आएगी, आप सभी लोगों को एसएससी की हर एक अपडेट यहाँ पर मिलती रहेगी। कोई भी एग्जाम हो, सीजीएल हो, आपका सीपीओ हो, सिलेक्शन पोस्ट हो, हर एक रिलेवेंट अपडेट मैं आप लोगों के साथ शेयर करता रहूंगा। सो सी यू गाइस इन नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।